आप सभी को जय और वीरू का राम राम। जैविक खेती में कड़वा जैव रसायन। हमने कड़वा जैव रसायन बनाने के लिए हमने 3 किलो गुड़ का घोल तैयार कर लिया है। फिर हमने उसके बाद हमने कच्ची निमोली लिए 9 किलो। इसमें दूध की मात्रा ज़्यादा होती है और कड़वापन भी, तो जिससे हमारा जैव रसायन कड़वा बनेगा और इससे हमारी इल्ली कंट्रोल हो जाएगी। हमें इस कच्ची नीम की निम्बोली को इस प्रकार से कूट लेना है थोड़ा थोड़ा, इससे हमारा घोल अच्छे से बनेगा।